अपने नोटबुक का आखिरी पेज खोलो, 10 मिनट लो और सोचो किस चीज से डर लगता है, नफरत है अपने बारे में, उसे उस पेज में लिखो। कम ऑन। जब तक ये पेज किताब में है, तुम्हारे जिंदगी की किताब यहीं पे खुलेगी और यहीं पे रुक जाएगी। च च च लेकिन अगर तुम उसे अपना बना लोगे तो वही सच तुम्हारे पंख बन जाएंगे।